हेलो, मेरा नाम तन्वी है। सो मेरी पहली कविता का नाम है अंतिम मित्र। है ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते ये सत्य है सूर्य सोम। मैं सुरपुर नभ से मुख मोड़ूंगा, हे कृष्ण मैं दुर्योधन को नहीं छोड़ूंगा। रश्मि रथी की इन पंक्तियों से शुरू करूंगी अपनी कविता। एक युग में ऐसा विध्वंस हुआ, संपूर्ण कुल का ध्वंस हुआ। विनाश की आंधियां घुलती जाती थी, कोई काली छप्पर वाली थी, मुंडों को काटती जाती थी। और सत्य है, घर के भेदी ने ही लंका को ढाया था। आस्तीन के सर्प थे, अपनों पर शस्त्रों का डंका बजाया था। वन वाहिनी कर्ण और पार्थ टकराते थे, फूटते थे फिर ज्वालामुखी बन जाते थे। और रथ के चक्के के चक्कर ने सूर्य पुत्र को घेरा था। छट गया तेजस चहु और काला अंधेरा था। रक्त नीर में लिपटे कर्ण पीढ़ा से कराते हैं, अंतिम संदेश सुनाने को दुर्योधन को बुलवाते हैं। विद्युत पे सवार दुर्योधन यु चीरते चले आते हैं, हम मित्र की ये दशा देख घुटनों पे वे गिर जाते हैं। ऐसे दृश्य अत्यंत दुर्लभ होते हैं, मृत्यु बैठी हो फन फैलाए और यहाँ दो दोस्त गले लग रोते हैं। हे सखा तुम ही से है ये तुझ कर्ण, तुम्हारा ही सरमाया है, तुम्हारे कारण ही तो रण में वीर कर्ण बन पाया है। विश्व विरुद्ध था मेरे कुल पर प्रश्न उठाया था, जाति पूछ रहे थे सब, कौशल पर अंकुश लगाया था। मैं एक था, मैं अकेला था, मिलकर मुझे नीचता की ओर ढकेला था। सियारों के झुंड में बस एक सिंह दहाड़ा था, आवाज उठाई मेरे हक में, बस वही तो मेरा सहारा था। तुमने ही तो माथे मेरे मुकुट सजाया है, इस चरणों की धूल को तुमने तिलक बनाया है। ये अंगराज का अंग अंग समर्पित तुम्हें हो जाएगा, तुम्हारा ये उपकार ये मित्र जन्मों जन्मों तक चुकाएगा। मरण से अभय हूं फिर भी मैं पछताऊंगा, अपने नैनों से तुम्हारा राज्य अभिषेक देख ना पाऊंगा। हे सूर्य पुत्र तुम मात्र मित्र नहीं, तुम मेरे प्राण हो। तुम इस बात से अनजान हो कि तुम कुरवंशियों की शान हो। मुझे भागे को तो कोई ना सुहाता था, ना समझ कहकर मुझे कोई समझ ना पाता था। अहो भाग्य है मेरे, तुम संग जीवन बिता मैं पाया हूँ। हार गया हूँ चहु ओर से, तो सुखाता निभा मैं पाया हूँ। क्या बात है, बहुत ही बहुत ही। निश्चिंत रहो बंधु, तुम्हारी मृत्यु व्यर्थ न जाएगी। ये अंतिम यथार्थ मित्रता है, इतिहास में दर्ज हो जाएगी। ये फर्स्ट पोम का एंड था। सेकंड पोम इज हिंद दी चादर। तंश्री गुरु तेग बहादुर जी को हिंद दी चादर कहा जाता है, उसके ऊपर ये छोटी सी कविता है। सत्य है, विपत्ति जब भी आती है कायर को ही दहलाती है। सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। कांटों में राह बनाते हैं, विघ्नों को गले लगाते हैं। रश्मि रथी की इन पंक्तियों से शुरू करूंगी अपनी कविता हिंद दी चादर। सिखों का बस एक ही है उसूल कि पहला मरण कबूल। जिन्होंने शहादत को परिभाषा दी, ये कहानी है उस हिंद दी चादर की, कि अपने लिए मरे सो मरे, पर वो हो जाते हैं अमर जो दूजों के लिए लड़े। जनेहू और नमाजों को छोड़कर वो थे बस मानवता के लिए खड़े। पर्वतों से आए थे पंडित उनके दर पर आ पहुंचे, जिनके अस्तित्व थे एक सिरफिरे गिधने नोचे। व्यथा सुनाते अपनी रोते रोते कि हे तेग बहादुर राई, हमें बचाओ
हमारी लाज पर है बनाई। क्या बात है, बहुत ही सुंदर। सभी सोच में डोले, चुप्पी तोड़ बाल गोविंद बोले, आप ही संहारो इनको, आप ही हो पालनहार, आप ही नानक हो, जन की पैज रखो करतार। ढांढस नहीं, हिम्मत थी बढ़ाई, और बेटे की ये बातें सुनकर पिता की आंखें भर आई। सिंगों का एक जत्था तैयार हुआ और दिल्ली में बैठा पागल कुत्ता खूंखार हुआ। प्यारे सिंहों संग श्री तेग बहादुर जी को बंदी बनाया गया और फिर उस औरंगजेब के सामने लाया गया। वो मुखौटों पर मुखौटे लगाता रहा, खुद को खुदा का बंदा बताता रहा, लेकिन भेड़िया नजर आ रहा था भेड़ की खाल में। वो छुप रहा था लेकर झूठ की ढाल में। जब नाकाम हो गए उसके अपनाए हथकंडे, तो ढोल पीटे उसने डर के बजाए डर के डंडे। आखिरी फरमान जारी किया गया, इस्लाम या मौत, आखिरी अवसर दिया गया। सिंगों ने सहमति से टुकराया, इससे वो और बौखलाया और आरियों से बीचों बीच चीर दिया भाई मती दास को, और फिर रुई में लपेट कर साड़ दिया भाई सती दास को। फिर भी उन सिंहों ने वाहे गुरु ही दहाड़ा और देग में उबाल उबाल कर भाई दयाला को मारा। अब बारी थी उस संत की, उस फकीर की, जिसने खींची मानवता की लकीर थी। पाषाण थे वो अडिग, अपने निश्चय के पूरे पक्के थे, ये देखकर सभी हक्के बक्के थे। और एक चौपट राजा ने सभी का जीना मुहाल किया, और वहां हिंद की खातिर तन श्री तेग बहादुर जी ने अपना शीस वार दिया। तो हम ये इतिहास हर बार दोहराएंगे कि तानाशाहों के आगे हम ना शीस निभाएंगे तो तुम भी किसी कमजोर की ढाल बन जाओ और गजकर फतेह बुलाओ कि वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। बैसाखी वाले दिन संग ताज खाड़ के, बोले 10 में गुरु तेग फड़ के, नचना में आज है जुझारू खालसा, शेरा वांगू जिंदड़ी गुजारू खालसा, शेरा वांगू जिंदड़ी गुजारू खालसा।